Good morning, all of you. Hope you all are safe and sound at your places. This is your mathematics teacher, Ms. Sitra. Students, today we are going to do a divisibility check of 5, 6, 7, 9, 10, and 11. In previous class, we have done of divisibility check of 2, 3, 4, and 8. So here we are proceeding with divisibility check by 5. We are proceeding with divisibility check of 5. Divisibility check of 5, 6, 7, 8 we have done in previous class, 9, 10, and 11. For the number being divisible by 5, the number must have 0 or 5 at its unit place. Number ko 5 se divisible hone ke liye, uske unit digit pe ya to 0 ho ya 5 ho. Say we have number 2265. तो हम इसमें कुछ नहीं देखेंगे, ये नंबर कैसा है, जस्ट वी विल लुक एट इट्स यूनिट्स प्लेस, इसके यूनिट प्लेस पे देखेंगे. अगर इसके यूनिट प्लेस पे 0 या 5 होगा, देन ओनली दिस नंबर विल बी डिविजिबल बाय 5, अदरवाइज दिस नंबर विल नॉट बी डिविजिबल बाय 5. सो यस, दिस इज डिविजिबल बिकॉज इट हैज़ 5 एट इट्स यूनिट प्लेस. फाइन, अनदर नंबर से वी हैव 652. We will look at its unit place. We have 2 at its unit place, and 2, we cannot say that if 2 is at unit place, the number is divisible by 5. Agar 2 hamara unit place pe hota hai, to number will not be divisible by 5. So we will write just no here. You know, this number is not divisible. So for the number being divisible by 5, it must have 0 or 5 at its unit place. Ya to 5 ho ya phir 0 ho. Fine. Next divisibility check is 6. Divisibility by 6. For the number being divisible by 6, it must be divisible by 2 and 3. अगर किसी नंबर को 6 से divisible होना है, तो उसको 2 और 3 दोनों से ही divisible होना must है. 2 से divisible और 3 से divisible अगर नंबर होगा, तो ही तो वो 6 से divisible होगा, otherwise it will not be divisible by 6. Say if we have 423, ठीक, 423 is divisible by 3, four plus two plus three, it means it is 9. 9 to hamara divisible hota hai 3 se, but if we talk about divisibility of 2, we have 3 at its unit place, and for the number being divisible by 2, we must have 0, 2, 4, 6, 8 at its units place. Here we don't have 0, 2, 4, 6, yeah, 8 at its units place. So it is clear that it is not divisible by 2. If this is not divisible by 2, it means it will be not divisible by 6, whether it is divisible by 3 or not. अगर ये 2 से divisible होगा और 3 दोनों से ही divisible होगा, तो ही तो number 6 से divisible होगा, otherwise the number will not be divisible by 6. Next we have divisibility by 9. Divisibility by 9. 8 we have done in previous class, and 9, for the number being divisible by 9, we follow the same rule which we follow for 3. Agar koi number 3 se divisible hoga, agar koi number 9 se divisible hoga, to uska sum jo ho wo 9 se divisible ho, then only the number will be divisible by 3. Suppose say we have number 2, 4, 6, 8, 2, 6. ठीक, हमारे पास ये नंबर और हमें बताना है whether this number is divisible by 9 or not. तो इसके लिए हम इसको ऐड करेंगे इसके डिजिट्स को, 2 plus 4 plus 6 plus 8 plus 2 and plus 6. ठीक, तो 4 to 6 is 12, 8, 22, 22 is 28. We get 28 as a sum. The 28 is not a multiple of 9, which means this number is not divisible by 9. Say, we have 2, 4, 5, 8, 2, 6. ठीक, अब हम इसको ऐड करेंगे. After adding, we will get 2 plus 4 plus 5 plus 8 plus 2 plus 6. ठीक,
यू गेट 27 एज अ रिजल्ट. 27 जब आया, यस 27 कम्स इन नाइन्थ टेबल एंड 27 इज अ मल्टीपल ऑफ 9, सो दिस नंबर इज डिविजिबल बाय 9. यस दिस इज डिविजिबल बाय 9. मतलब 9 की डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, वी जस्ट सिंपली ऐड द नंबर्स. अगर नंबर हमारा 9 की ऐड करने पर हमारा सम जो होता है वो 9 का मल्टीपल होता है, देन ओनली द नंबर इज डिविजिबल बाय 9, अदरवाइज द नंबर विल नॉट बी डिविजिबल बाय 9. फॉर द नंबर बीइंग डिविजिबल बाय 10, डिविजिबिलिटी 10 इज द मोस्ट ईजीएस्ट, सबसे ज़्यादा ईजी इज द मोस्ट ईजी वे. ठीक, तो वी हैव 10. 10 के लिए हम क्या करते हैं, यूनिट डिजिट मस्ट हैव 0. वी मस्ट हैव 0 एट इट्स यूनिट्स डिजिट. ठीक, लास्ट के यूनिट डिजिट पे क्या होना चाहिए, 0 होना चाहिए अगर नंबर डिविजिबल है 10 से. ठीक है, नेक्स्ट वी हैव डिविजिबिलिटी बाय 11. डिविजिबिलिटी बाय 11 में क्या करते हैं हम, सपोज वी हैव नंबर 2, 4, 3, 2, 9, 7, 6, 9. ठीक, ये नंबर है. पहले हम इसको ऑड और इवन में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं राइट हैंड साइड से. तो इधर से हम मार्क करते हैं इसको ऑड, ऑड स्किप कर करके 1, 2, 2 हमारा इवन हो गया, 3 हमारा ऑड होगा, 4 इवन, 5 ऑड, 6 इवन, 7 ऑड. फाइन, हम इवन को मार्क करते हैं, यानी कि ये 2 था तो ये हमारा इवन हो जाएगा, ये फोर्थ प्लेस पे था तो ये इवन हो जाएगा. ये मैटर नहीं करता है कि नंबर इन नेचर कैसा है, नंबर जिस प्लेस पे, ऑड प्लेस पे या इवन प्लेस पे, इवन एंड इवन. अब हम क्या करते हैं, वी विल एड नंबर्स प्रेजेंट एट ऑड्स प्लेस एंड नंबर्स प्रेजेंट एट इवन प्लेस. हम ऑड वालों को भी ऐड करेंगे, इवन वालों को भी ऐड करेंगे. तो आफ्टर एडिंग वी विल गेट 9 + 7 ऑड वालों को, ऑड इज इक्वल टू 9 + 7 + 2 + 4. ठीक, 22 हमारा आया 22. अब हम इवन वालों को ऐड करते हैं, आफ्टर एडिंग इवन वी गेट 2 + 4 + 2 + 3 + 9 + 6. ठीक, 20. अब हम क्या करते हैं, इफ़ ऑड माइनस इवन इज 0 और अ मल्टीपल ऑफ 11, इन दोनों को माइनस करने पे जो हमारा डिफरेंस आता है वो 0 आए या फिर 11 आए, तो ही तो हमारा नंबर डिविजिबल होता है 11 से, अदरवाइज हमारा नंबर डिविजिबल नहीं होगा. तो हम चेक कर लेते हैं कि वेदर दिस नंबर इज डिविजिबल बाय 11 और नॉट. सो वी हैव ऑड 22, ऑड का सम क्या आया था 22, इवन का सम आया था 20. सो वी हैव 2 एज अ डिफरेंस एंड 2 इज नॉट अ मल्टीपल ऑफ 11 और 0 भी नहीं है, तो दैट इज व्हाई दिस नंबर इज नॉट डिविजिबल बाय 11. 11 से नंबर को डिविजिबल होने के लिए उसकी ऑड्स डिजिट को और इवन्स डिजिट वाले प्लेस पे जो डिजिट होते हैं उनको ऐड करते हैं, ऐड करने पे उन दोनों का डिफरेंस या 0 आए या फिर 11 आए, तो ही तो नंबर डिविजिबल होता है 11 से, अदरवाइज नंबर विल नॉट बी डिविजिबल बाय 11. आई होप दीज डिविजिबिलिटी टेस्ट आर क्लियर टू यू ऑल. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.